क्या करोगे जान के हाल हमारा, क्योंकि तुम तो एक मैसेज करके फिर से ऑफलाइन हो जाओगे और हम फिर से आपके नेक्स्ट मैसेज के इंतजार में घड़ियां गिनते रहेंगे। कभी मिले तो बताएं आपको क्या हाल है हमारा, कभी दिखे तो दिखाएं आपको कितना दर्द है दिया हुआ तुम्हें। पर नहीं बोला आज भी कुछ, बोल दिया वही घिसा पिटा झूठ हमारा। हम बढ़िया, आप बताइए कैसे हैं आप।